भाई ने 3 छाटियां, तीनों मादिन ऊपर से भी ऊपर। वाकई में भाई साहब ये देखो आंखें देखो एकदम दूध जैसी, बहुत जैसी आँख। दूध की आंख। खिलाड़ी की समझ होती है छाटने की। किन भाई ने लिया भाई ये? सेम भाई ने भाई और इतना तजुर्बा नहीं है, यार भाई दे बस बोल के ले इतना तजुर्बा नहीं है। बता के ले भाई 500 रुपए पर मिल जाते हैं मार्केट में ना भाई सिजाद भाई के सिवाय ना मिलते। ये देख लो जी, मेहनत करनी पड़ती है, ढूंढना पड़ता है। कबूतर देख लो।